अरे भाई, याद आया वो जमाने वाला टेबल फैन। चलो ना, आज उसके बारे में 5 मजेदार बातें करते हैं। सबसे पहले तो इसकी आवाज, वो धीरे धीरे सी खटखट, जैसे किसी पुरानी फिल्म का म्यूजिक हो। फिर बात करें इसकी ठंडी हवा की। तेज गर्मी में भी ये फैन तो जैसे ठंडी सी चैन दे देता था। अब बात इस स्विच की, वो गोल सा घुमाने वाला स्विच हमें तो छोटा सा कंट्रोलर बना देता था। और क्या कहें इसके डिजाइन का, वो क्लासिक सा मेटल का फ्रेम और सादा रंग घर की शान ही बढ़ा देता था। आखिर में इसकी यादें, बचपन की ढेरों कहानियां इस फैन के साथ जुड़ी है ना। तो चलो इस गर्मी में फिर से टेबल फैन की यादों में खो जाएं। आपके पास भी कोई ऐसी याद तो होगी ना।